A very good morning, 11th class students. I hope you are fine at your home and you are most welcome in your online classes. So students, yesterday and day before yesterday we have started your chapter 11, that is correlation, and I have already explained meaning of correlation, degree or magnitude of correlation. In which between correlation like to 0 and 1, and I have already explained also types of correlation: positive, negative, perfect positive, perfect negative, and absence of correlation. Students, I have also explained yesterday that there are three types. By the help of these three types we can calculate correlation, that is scatter or dot method, Carl-Pearson coefficient correlation, and Spearman rank correlation coefficient. Dot method or diagrammatic method we have explained, जिसमें आप लोगों ने by the help of diagram सीखा कि कैसे find कर सकते हैं correlation. Then yesterday in June classes I have started Carl-Pearson coefficient correlation. Carl-Pearson coefficient correlation we can calculate in three types: direct method, assuming method, and shortcut method. So I hope you people are aware to direct method. Today we will start assuming method or shortcut method. Students, before the question I want to explain some steps which are followed by us calculating correlation between x and y speed. So some important steps which follows by us during the calculation of question. So steps, first है, सबसे पहले क्या करना होगा हमें, आपको दो series दी होंगी, series x and series y. By the help of both series we have to calculate correlation. If examiner says that calculate coefficient of correlation by the help of assuming method, then we have to follow these steps. Like first step is calculate deviation calculate आता है आप लोगों को of x series and y series from, देखिए क्वेश्चन ये assuming का है, तो from assuming, assuming की हेल्प से आप deviation कैलकुलेट करोगे, कैलकुलेट deviation of x series and y series, getting, then denoted the deviation by dx. इसी का स्टेप है, denoted the deviation by dx and dy, and इसी के हेल्प से हम क्या कैलकुलेट करेंगे, find summation of dx and summation of dy. जब आप deviation कैलकुलेट कर लोगे तो इनके हमें summation भी find करने होंगे. This is clear. And in second step, ये मैंने आप लोगों को x series और y series दोनों बता देता. And in second step, square the deviation. Square the deviation of dx series and dy series. दोनों ही सीरीज का आपको क्या कैलकुलेट करना है, डेविएशन, एंड फाइंड, क्या फाइंड करेंगे, डीएक्स स्क्वायर एंड डीवाई का स्क्वायर, दोनों आप स्क्वायर फाइंड कर लोगे, गेटिंग बेटा. नेक्स्ट स्टेप मल्टीप्लाई dx इंटू dy, यानी जो डेविएशन है आपका dx और dy, इनकी मल्टीप्लाई करनी है, एंड फाइंड समीशन dx इंटू
समीशन dx इंटू समीशन dy. गेटिंग बेटा. एंड लास्ट वन इज अप्लाई द फॉर्मूला. स्टूडेंट्स, फोर स्टेप्स की सिक्स स्टेप्स भी हो सकते हैं, बट आई हैव टू मेंशन बोथ. यहां पे एक्स सीरीज के लिए भी लिख दिया, वाई के लिए भी. ये भी हो सकता है कि पहले एक्स के लिए एक्सप्लेन, देन आफ्टर वाई के लिए. सेम एज स्क्वायर, पहले एक्स के लिए स्क्वायर, फिर वाई के लिए स्क्वायर. सो मैंने सॉल्व करने की कोशिश की है. देन आफ्टर फॉर्मूला, आई होप यू आर अवेयर दैट कोरिलेशन इज डिनोटेड बाय स्मॉल आर एंड फॉर्मूला इज अ वेरी टिपिकल. यू हैव टू लर्न. यू कैन सी हियर एन समीशन dx इंटू dy माइनस समीशन dx इंटू dy और अपोन में आएगा बेटा अंडर रूट n समीशन dx स्क्वायर माइनस dx का होल स्क्वायर इंटू n समीशन dy का स्क्वायर और सेम dy का होल स्क्वायर. देखिए फॉर्मूला थोड़ा सा टिपिकल है, आप लोगों को लर्न करना होगा. यू कैन सी आर इज इक्वल टू एन इंटू समीशन डी एक्स डी वाई, जो भी आपने प्रोडक्ट फाइंड किया है, माइनस करेंगे डेविएशन के समीशन से. डेविएशन का समीशन डी एक्स इंटू डी वाई एंड डिवाइड करेंगे. पहले आप डी एक्स का देख लीजिए, एन इंटू डी एक्स स्क्वायर जो भी आप फाइंड कर रखा होगा, माइनस डी एक्स डेविएशन का होल स्क्वायर एंड सेम वी विल फॉलो फॉर वाई. सो स्टूडेंट्स यू कैन नोट दैट आफ्टर वी विल स्टार्ट अ न्यूमेरिकल. यू कैन टेक अ स्क्रीनशॉट और आई होप वीडियो बैक करके आप नोट कर सकते हो. गेटिंग फॉर्मूला लर्न करो बेटा. फॉर्मूला आप देखोगे और क्वेश्चन में अप्लाई कर दोगे. Now, I will explain an example and by the help of this example, you can easily understand here is, I'm reading this question. Calculate the coefficient of correlation of the data given below by shortcut method. यहां पे उसने साफ लिखा है आपको कैलकुलेट करना है बाय शॉर्टकट मेथड. कैलकुलेट द कोफिशियंट ऑफ कोरिलेशन ऑफ द डाटा गिवन बाय शॉर्टकट मेथड. सो आई हैव ओनली मेंशन डाटा हियर. डाटा है बेटा आप लोगों का एक्स गिवन है एंड वाई गिवन है. एक्स है आपका 12, 15, 18, 21, 24, 27 एंड 30. इसके पास मैंने लिखा है 4, 4 अगेन दिस इज द सीरीज बोथ एक्स एंड वाई. देर आर टू सीरीज. एक्स में क्या बेटा 12, 15, 18, 21, 24, 27 एंड 30 एंड वाई 6, 8, 10, 12, 14, 16 एंड 18. दिस इज योर क्वेश्चन एंड इन दिस क्वेश्चन देयर आर टू सीरीज, दैट इज एक्स सीरीज एंड वाई सीरीज. बाय द हेल्प ऑफ दिस एक्स एंड वाई सीरीज वी हैव टू कैलकुलेट correlation of coefficient by the help of direct method. So students, initially we have write in a vertical form. सबसे पहले x लिख लेते हैं. x में 12, 15, 18. This marker is not working proper. I have more. 21, 24, 27 and 30. I hope this is visible, every students. Getting
we will write y later on, before y, जो भी आप लोगों को कैलकुलेट करना है पहले एक्स ही कैलकुलेट कर लेते हैं। फर्स्ट स्टेप रीड कीजिए, रिकॉल कीजिए, इन फर्स्ट स्टेप क्या था बेटा, कैलकुलेट डेविएशन, डेविएशन को डी एक्स से डिनोट करेंगे और dx इज इक्वल टू बेटा क्या होगा, x माइनस a, वेयर a इज इक्वल टू एज्यूम मीन। दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन डायरेक्ट मेथड एंड शॉर्टकट मेथड। इन डायरेक्ट मेथड कैसे डेविएशन कैलकुलेट किया था हमने, इसके मीन कैलकुलेट किया था, इसका समीशन करके n से डिवाइड किया था, बट दिस क्वेश्चन इज रिलेटेड टू शॉर्टकट मेथड और एज्यूम मीन मेथड। तो हम पहले इसमें एज्यूम करेंगे, फॉर अ सेक ऑफ सिंपलिसिटी आप कुछ भी ले सकते हो मिडिल में से, इसमें से या तो आप 18, 21, 24 कुछ भी, मैं यहां पे 18 ले रहा हूं, 18 सपोज मिड वैल्यू आप लोग कर सकते हो, कोई भी ये क्वेश्चन आप कुछ और वैल्यू एज्यूम करके भी आप कर सकते हो, देयर इज नो प्रॉब्लम। सो बट आई विल टेक 18 इज हियर मिड वैल्यू, सो 12 माइनस 18 इट विल बी माइनस 6, गेटिंग 15 माइनस 18 इट विल बी माइनस 3, देन 18 माइनस 18 0, 21 माइनस 18 प्लस के 3, 24 माइनस 18 प्लस के 6, 27 माइनस 18 इट विल बी हाउ मच 9, एंड 30 माइनस 18 इट विल बी 12। सो दिस इज द डेविएशन ऑफ एक्स सीरीज। नाउ वी हैव टू स्क्वायर ऑफ ईच डेविएशन, जो डेविएशन है आपको क्या करना होगा, इसका स्क्वायर, यानी डी एक्स का स्क्वायर। बेटा जब भी हम स्क्वायर करते हैं माइनस साइन चेंज हो जाते हैं आपके प्लस में, 6 जा 36, 33 जा 9, 0, 33 अगेन 9, 6 अगेन 36, 9 जा आई थिंक 81, एंड 12 जा 144। दिस इज क्लियर बेटा। नाउ दीज स्टेप्स वी हैव टू फॉलो सेम स्टेप ऑन y series, this is visible beta or not? Yes, this is very very clear. Now in y series again we have to calculate this data, we will put here on a vertical form, that is y, what is y, 6 8 10 12 14 16 and 18, गेटिंग क्या करना होगा बेटा, सबसे पहले सेम डेविएशन ऑफ y सीरीज, दैट इज डी वाई इज इक्वल टू वाई माइनस ए, वेयर y इज इक्वल टू क्या ले लेते हैं, चलिए इसमें 10 को ले लेते हैं, y इज इक्वल सॉरी a इज इक्वल टू हियर इज a इज इक्वल टू 10, सिक्स माइनस 10 इट विल बी माइनस 4, 8 माइनस 10 इट विल बी माइनस 2, 10 माइनस 10 इट विल बी 0, 12 माइनस 10 इट विल बी प्लस 2, 14 माइनस 10 इट विल बी प्लस के 4, 16 माइनस 10 इट विल बी 6, 18 माइनस 10 इट विल बी 8। आई होप दिस इज क्लियर बेटा। माइनस 4 माइनस 2 0, 2, 4, 6, 8. Now, we have to calculate square of y deviation. That is, dy ka square. 4, 4 ja 16, 2, 2 ja 4, 0, 2, 2 ja again 4, 4, 4 ja again 16, 6, 6 ja 36, 8, 8 ja 64. Getting beta? ये स्टेप्स हमने फॉलो कर लिए हैं जितने रिक्वायरमेंट थी, वन स्टेप्स इज आल्सो लैब, आई होप यू पीपल आर अवेयर, एंड विच स्टेप्स, दैट इज डीएक्स मल्टीप्लाई डीवाई, यानी दोनों डेविएशन की मल्टीप्लाई, डीएक्स दिस इज एंड डीवाई दिस, तो डीएक्स इंटू
डी वाई, दिस इज लास्ट कॉलम, क्लियर। नाउ कैलकुलेट यस 6 × 4, दोनों माइनस के प्लस हो जाएंगे, 6 × 4 = 24, हेयर 3 × 2 = 6, 0 0, 3 × 2 = 6, 6 × 4 = 24, एंड 9 6 = 54, एंड 8 12 = 96, क्लियर। नाउ वी हैव टू टेक प्रोडक्ट ऑफ ऑल दीज थिंग्स, इन सब के आपको प्रोडक्ट लेने होंगे, बिकॉज वी हैव नीड इन फॉर्मूलाज समीशन ऑफ ऑल दैट प्रोडक्ट। सबसे पहले आप n ले लीजिए, क्योंकि इसमें n की भी रिक्वायरमेंट है। हेयर n इज अ ऑब्जर्वेशन, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन 1 2 3 4 5 6 7, n इज इक्वल टू 7। देन dx का समीशन कीजिए, 6 और 3 - 9, 6 3 9 + 18 और +12, 18 और 12 30, 30 में से 9 जाएंगे, कितना बचेगा बेटा यहां पर पॉजिटिव 21, यानी समीशन dx इज इक्वल टू 21। देन dx स्क्वायर आपको करना होगा इज इक्वल टू 6 + 9 = 15, +9 + 10 = 25, 9 = 34, 4 = 5, कैरी 3 = 6, 4 = 10, 18 = 18, और जो आपका कैरी था हियर 1 and 2 or 3, 315 इज द समीशन ऑफ dx स्क्वायर। देन y, y के समीशन की कोई नीड्स नहीं है। देन समीशन ऑफ dy इज इक्वल टू -4 - 2, दैट इज -6 - 6 से 6 को कैंसिल कर दीजिए, 4 2 = 6, 6 or 8 = 14, आई थिंक दिस इज पॉजिटिव 14 गेटिंग। देन समीशन d स्क्वायर 16 + 4 = 20, एंड 16 4 20 20 40 40 70 70 and 80 80 or 60 हो गए आपके, आई थिंक 140, यस समीशन dx स्क्वायर इज इक्वल टू 140, एंड लास्ट समीशन dx टू dy इज इक्वल टू 6 4 20 16 20 24 and 60, 30 की 0, 3 कैरी, 3 2 5 6 7 8 9 10 11 12 12 9 21। आई होप दिस इज क्लियर एवरी स्टूडेंट्स। आप लोगों ने क्वेश्चन कर लिया है, जिन चीजों की आपको नीड्स थी उनको कैलकुलेट कर लिया है, सारे प्रोडक्ट कर लिए, अब क्या करना होगा बेटा हमें, नाउ वी हैव टू पुट द वैल्यूज इन फॉर्मूलाज, गेटिंग फॉर्मूलाज में सारी वैल्यूज पुट कीजिए। तो फॉर्मूला क्या था बेटा, आर इज इक्वल टू, फॉर्मूला आपको लर्न करना होगा, एन डी एक्स इंटू डी वाई माइनस समीशन डी एक्स इंटू समीशन डी वाई अपॉन में अंडर रूट आ जाएगा आपका, व्हाट हियर इज आर इज इक्वल टू, थोड़ा इधर लिख लेते हैं, फॉर्मूला आपका बहुत बड़ा है, एन डी एक्स का स्क्वायर माइनस dx का होल स्क्वायर इंटू सेम n dy का स्क्वायर माइनस dy का होल स्क्वायर, दिस इज द फॉर्मूला ऑफ कोरिलेशन, गेटिंग बेटा, पुट कीजिए वैल्यू, हियर n, n इज 7, n कितना बेटा r इज इक्वल टू 7 मल्टीप्लाई dx इंटू dy, दिस इज इट मीन्स 210 माइनस dx और dy, dx dy कितना होगा बेटा, dx समीशन dx 21, यू कैन सी हियर समीशन dx यानी
डेविएशन ऑफ एक्स का समीशन इट इज माइनस 21, पॉजिटिव 21 है बट दिस साइन इज माइनस, देन समीशन ऑफ डीवाई, डीवाई का समीशन 14, इनटू में कर दीजिए 14। आई होप ये समझ आया होगा आपको, ऊपर की वैल्यूज कैसे मैंने पुट की, n विच इज 7 नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन इनटू डीएक्स डीवाई दिस प्रोडक्ट 210 माइनस डेविएशन का सम, बोथ डेविएशन डीएक्स एंड डीवाई, मल्टीप्लाई नहीं, मल्टीप्लाई जो यहां पे आ गई, गेटिंग। अब आपको क्या करना है, डेविएशन डीएक्स इंटू डेविएशन डीवाई, सो डीएक्स का डेविएशन कितना था 21 एंड डीवाई का डेविएशन कितना था 14, 21 मल्टीप्लाई 14। नाउ न्यूमरेटर में देखिए इसका अंडर रूट लगाइए एंड अगेन 7 इंटू डीएक्स स्क्वायर हो गया, डीएक्स स्क्वायर कितना बटा 315 माइनस समीशन करोगे डीएक्स के होल स्क्वायर दैट इज अगेन 21 का होल स्क्वायर दिस 121 और सेम आ जाएगा आपका वाई के लिए, वाई के लिए क्या आएगा 7 मल्टीप्लाई डीवाई स्क्वायर कितना बटा डीवाई स्क्वायर 140 माइनस डीवाई कितना था डीवाई आपका ओनली 14 का स्क्वायर। आई होप दिस इज क्लियर बेटा। नाउ यू कैन कैलकुलेट मल्टीप्लाई कीजिए, वेरी सिंपल, आर इज इक्वल टू 700, 7 एंड 7 2 14 माइनस 21 की और 14 में कीजिए, 14 का 4 कैरी 1, 14 टू जा 28, 28 और 1 29। ऊपर का क्लियर है भाई, 7 की मल्टीप्लाई 7 की इसमें की 700, 7 1 7 एंड 7 2 14 गेटिंग, 21 की 14 में की, 14 की 1 में वन में क्या 14 का 4 कैरी 1, 14 टू जा 28 और कैरी 1 29। अब नीचे के पोर्शन की कर लीजिए, 7 की 315 में कीजिए, 75 जा 35 3 कैरी 7 1 7 10 0 7 3 जा 21 और 1 22। इसकी 315 की 7 में मल्टीप्लाई करोगे तो 2205 माइनस का साइन पुट करोगे, 21 का स्क्वायर कितना हो जाएगा बेटा 21 स्क्वायर 441 यानी 21 की 21 में मल्टीप्लाई करोगे ये आएगा आपका 441। सेम सिचुएशन फोर वाई, 7 की 140 में करोगे 700, 74 जा 28 का 8 कैरी 2, 7 1 7 और 29 980 980 माइनस 14 का स्क्वायर 14 मल्टीप्लाई बाई 14 14 जा 196। आई होप दिस इज क्लियर बेटा। अगेन आर इज इक्वल टू फटाफट 1470 में से 294 माइनस कीजिए, 1470 माइनस 294 इट विल बी यस हाउ मच 1174 1174 गेटिंग डिवाइडेड बाय 2205 में से माइनस 441 कीजिए इट विल बी 980 बेटा इंटू 980 में से सॉरी इट विल बी 1764 आएगा 1764 980 में से 196 आपने कैंसिल किया इट विल बी 784। आर इज इक्वल टू 1174। अब आपको इनके अंडर रूट ओपन करने होंगे 176 और का मैं क्या ऐड लेता हूं 176 और 442 होगा और 78 का तो 28 हो जाएगा क्लियर 42 इंटू 28 मल्टीप्लाई कीजिए
क्या आ जाएगा 1174, और अगर आप इसकी मल्टीप्लाई इसमें करोगे तो दिस इज आल्सो 1174। 1174 से 1174 कैंसिल कर दीजिए, r इज इक्वल टू 1। इट मींस बोथ x एंड y सीज परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन, परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन बिटवीन x एंड y सीरीज। बोर्ड विजिबल है बेटा नीचे तक? यस, आई होप दिस इज क्लियर टू एवरी स्टूडेंट। ओनली वन क्वेश्चन मैंने कराया है बेटा, यहां से नीचे तो कैलकुलेशन है, ये तो आपको आनी चाहिए, ये तो आप 10th तक सीख के आए, हर एक स्टूडेंट्स मैथ पढ़ा है, और ज्यादा कुछ कैलकुलेशन नहीं है, मल्टीप्लाई माइनस एड और अंडर रूट ओपन करना आप लोगों को सिखाया था, मैंने भी सिखाया था, और आई होप आपसे 10th से भी आता होगा। बाकी सारा फॉर्मूला में अप्लाई करना है, फॉर्मूला लर्न होना चाहिए, ये सारी फीचर्स जो भी प्रोडक्ट है मैं आप लोगों को बता चुका हूं। गेटिंग? सो दिस इज सफिशिएंट फॉर टुडे, ओनली वन टॉपिक्स आर लेफ्ट फ्रॉम दिस चैप्टर और दिस टॉपिक, दैट इज कैलकुलेट ऑफ कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन बाय द हेल्प ऑफ स्टेप डेविएशन मेथड। गेटिंग स्टूडेंट? सो थैंक यू सो मच फॉर टुडे, I hope you people can easily understand by this video this. Thank you so much, beta.